तो जो माइक मैंने ऑर्डर किया था वो आ चुका है। ये K8 माइक वायरलेस माइक है। तो इसके अनबॉक्सिंग कर देते हैं। इसमें सबसे पहले तो आपको एक जो कनेक्ट करने के लिए किसी और डिवाइस के साथ वो मिलेगा रिसीवर को, और इसमें एक रिसीवर मिलेगा जो कि मेरा ब्रोकन आया था। मैंने रिप्लेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट भेज दी है। और ये माइक, इसका जो बटन है इसको अगर दबा कर रखोगे तो ये लाइट ऑन हो जाएंगी। और रिसीवर मेरा चला नहीं तो मैं आपको बता नहीं सकता। तो नॉइस के लिए ऊपर वो कोटने जैसा कुछ लगा रखा है। एक चार्जिंग केबल मिलेगी आपको। तो टाइप सी है और मेरा मोबाइल भी टाइप सी है पर लगा नहीं, पता नहीं क्या दिक्कत है उसमें।